हेलो गाइस प्रीवियस वीडियो तो देखी मु आज जाइली मो पीयूसी घर एटा एक्चुअली नेक्स्ट डे रो वीडियो थिला वीडियोटी स्टार्ट हेतिला पखाळ खियारु एठी पखाळ भजा अंडा ऑमलेट सह गोटे सुखुआर पाग धरिकी बसी पड़िथिलु पेट शांति करबा पेट सिना शांति हे गला किंतु गरम रे मन शांति करबा को मु पी देथिली गोटे फ्रूटी ओहो की गरम फ्रूटी पीले भी शांति मिलुनी मो तापर आरंभ हो गला शुभश्री मैडम को रोसे माने मो देई हाथ रंधा देसी चिकेन मो फर्स्ट टाइम शिଳରେ बटा जाउथवा मसला देखिली आ खाइली भी देखुचन तो खांटी ओडिया झियो चुल्ली रे भी रोसे करि पकौची भाबिथिली फुल वीडियो रे रेसिपी आनिबे किंतु आलू भजा सरला परे मो वीडियो मात्र चली पाइला मसला कसिबा पर्यंत देखि नियंतु केमिति मसला कसिबा पर्यंत मो वीडियो चलला किंतु से मसला कसिबा अधारु मु चल जाइथिली गाथेबाको बिकॉज मसला रे बास्ना हैला पेटरे मु सब उडला एडी प्याज परे शिଳରେ बटा जाइथा मसला पड़ुची लंका गुंड टिके पके दीची बिकॉज कलर हम तापर मसला पके मुझे भूल करदेली एडजस्ट करदेबे आ तेल रे लंका गुंड पकेले एक्चुअली कलर आसे आपण भाभी आम तो जानी ये कहीं कौच कहीदेली कौन होगा जो मैंने जानते से जान गाधी के आसला मु दे हाथ टे चिकेन कषा खाई तापर आम लंच सारी कोल्ड ड्रिंक्स पी चली जाइलु शोइबा नुह रिल्स करने को देखुना मुझे घिरघिरी बुलूची निद फिद किसी ना मिछरे शोइबा ना धरिकी आम दीज चल जाइलु रूम को बट सेठी बसिकी रिल्स मेचे कर पकईलु रिल्स करी थकी पड़ा पर आम आसिकी पुणी टी फ्रूट जूस पी देलु आम चार्टा बेले चल जाइलु जंगल को एक्चुअली मुझे जंगल देखापी ही आउ मो देई ही आसए ये हूँ से कुनी जंतु जहाँ को आप प्रीवियस वीडियो देखी कि कैमेरा आगक आसो कहला बेलू से टोटाली आसुनी दौड़ दौड़ के आगे चल जाए गाँव व्यू आउ कौट भी पाइबे मत से गाँव बहुत ही भल लगे खास करके जंगल आम जीवा जंगल भितर को आहरी एटा हूँ जंगल को रास्ता आ ये दी जन तो जुआड़े गले खाली खपरा खोल कले और नाचिले ये जंगल भितर खाली गछ नुह ये गढ़िया भी अच्छी माने पोखरी पोखरी तो नुह गढ़िया कहवा से एत क्लीन पानी भी नुह और ये पिलाटी केवल आम एंटरटेनमेंट आसला आम सहित देखिपे जंगल व्यू एक्चुअली घरे जिते गरम होता ना जंगल को आसला बहुत ही ठंडा लगुला जंगल भितर ये ठंडा और ये सुंदर व्यू मिलूला घर को जावाक तो इच्छा ही होना इच्छा होता ये ही बुलू थाए चारिड़े किंतु कौन करी सन्ध्या हो गले जदि बाघ भालू पलि आसबे एक्चुअली बाघ भालू तो नहांती तथापि गोटे डर रहा चलतु आहूरी भितर को जाकि जंगल को देखा केते सुंदर व्यू देखंतु ये जेनरेशन रे ये टाइम रे एमती जंगल कोटी भी देखा मिलूनी मते एक्चुअली टाउन रू आसिक मुझे सुंदर व्यू एंजॉय कर पार्टी सेटा ही मो भाग्यर कथा जस्ट वाओ वाओ वाला फील